लास्ट 2 ईयर्स से फर्स्ट मुझको नेक पेन से स्टार्ट हुआ। हाँ जी। तो नेक पे पेन रहता तो पहले तो माइल्ड पेन था, हाँ जी। तो बियर रहता था, लेकिन थ्रू आउट द डे पूरा दिन रहने की वजह से मुझे इरिटेट हो जाता, थोड़ा अनईजी लगता था। उसके बाद रहने की वजह से तो हाथ में जो पेन था ये मतलब पूरा सारा दिन डिस्टर्ब करता। फिर 4 दिन के बाद मैं बहुत बेहतर फील कर रहा हाँ हूँ। जी। 80 to 85% जिस दिन मैं आया था उससे आज नेक तो मुझको फ्री हो गया।